अभी मैं जिस जगह पे हूँ ना, यहाँ पे तरह तरह की आवाजें आ रही हैं। ट्रेन अभी गई है, उसकी आवाज थी, और पक्षियों की आवाजें आ रही हैं। शाम का समय है, संध्या होने वाली है, दिन छिप रहा है और रात आने वाली है। ये बात मैं क्यों बता रहा हूँ? इसलिए बता रहा हूँ कि मेरा आज का जो कंसर्न है वो साउंड से है। इनर साउंड्स, जो आपके अंदर से आवाजें आ रही हैं, जिनको योग की भाषा में नाद, अनहद नाद ये बोलते हैं। इन आवाजों की मदद से बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान किया जा सकता है, इन आवाजों की मदद से, नाद योग की मदद से। बाहर वाली आवाजें नहीं जो मैं बता रहा हूँ, ट्रेन की आवाज से नहीं, वो तो मैं रिलेट कर रहा हूँ। जो आपके अंदर आवाजें पैदा हो रही है, जैसी आवाज आप बाहर सुन रहे हैं, जब आप कॉन्सेंट्रेट होते हैं, एकाग्र होते हैं, तो अंदर भी ऐसी आवाजें आप सुनने लगते हैं। अंदर की जो आवाजें हैं उनकी अपनी फ्रिक्वेंसीज हैं, और वो वास्तव में चक्रों की आवाजें हैं। चक्रास क्या है कि वो एक फिक्स फ्रिक्वेंसी पे रोटेट कर रहे हैं एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, और वो पर्टिकुलर डायरेक्शन जिस फ्रिक्वेंसी पे चक्र घूम रहे हैं एक खास तरह की आवाज पैदा करते हैं, और वो आवाज बिना एकाग्र हुए, बिना चेतन हुए समझ नहीं आ सकती। उस आवाज में ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि उसको ना तो किसी बाहरी इंस्ट्रूमेंट से सुन सकते, कि भाई मैं कुछ रिकॉर्डर लगाऊं और वो आवाज सुनाई दे दे, ऐसा नहीं है। बाहर की आवाज तो सुनाई दे जाती है, अभी भी सुनाई दे रही होंगी मेरी आवाज के साथ साथ, खासतौर पे पक्षियों की आवाजें रिकॉर्डिंग में। लेकिन अंदर की आवाजें जो हैं वो रिकॉर्डिंग में सुनाई नहीं देती। तो उसके लिए रिकॉर्डर कौन सा चाहिए? उसके लिए रिकॉर्डर चाहिए एकाग्रता, कॉन्सेंट्रेशन। एकाग्रता आएगी तो चेतना को साथ लेके आएगी, एकाग्रता आएगी तो ध्यान को साथ लेके आएगी। ध्यान घटित होगा तो चेतना भी घटित होगी, मन का कोई वजूद नहीं रहेगा। हालांकि मन की दृष्टि से ही मैं समझा रहा हूँ, बिना मन के समझा भी नहीं जा सकता, लेकिन डेस्टिनेशन मन नहीं है। डेस्टिनेशन जो है वो मन नहीं है। तो इन अंदर की आवाजों से, नाद योग की आवाजों से, जैसे पहली आवाज झिंगुर की है, और फिर बांसुरी की आवाज है, वीणा की आवाज है, घंटी की आवाज है, ढोल नगाड़ों की आवाजें हैं, और फिर लास्ट में ओम की आवाज सुनाई देती है। इन सबको भी ओम की आवाज कहा जा सकता है। जो ये सारी आवाजें हैं ना, इनको भी हम ओम की आवाजें कह सकते हैं। शुरुआत जो है, जब आपको नाद सुनाई देना शुरू हो जाता है तो इसका मतलब आप ओम की आवाज को सुन पा रहे हैं। भले वो नाद मूलाधार चक्र का हो, वो नाद स्वादिष्टान चक्र का हो, अलग अलग फ्रिक्वेंसी पे अलग अलग चक्र घूम रहे हैं और आवाजें प्रोड्यूस कर रहे हैं, और आप एकाग्र को सुन रहे हैं। तो इससे होता क्या है, आपके अंदर जो अलग अलग तत्वों की प्रॉपर्टीज हैं, चक्रों की प्रॉपर्टीज हैं, उनके जो गुण हैं वो पैदा होने लगते हैं। जैसे जैसे आप एक आवाज से दूसरी आवाज की ओर जाते हो तो आवाजें बदलने लग जाती हैं, और फिर बहुत सारे जो अट्रैक्शंस हैं, बहुत सारे जो गुण हैं वो आपके अंदर झलकने लग जाते हैं। कॉन्फिडेंस झलकने लग जाता है। अगर आपने फायर एलिमेंट को पार कर लिया, उस नाद की फ्रिक्वेंसी पे जो चक्र घूम रहा है, उस फ्रिक्वेंसी को अगर पार कर लिया, जो वो आवाज प्रोड्यूस कर रहा है, इसका मतलब चक्र अवेकनिंग साथ में हो रही है। नाद जो है कोई छोटी साइंस नहीं है, उसको समझना इतना आसान भी नहीं है, और इन आवाज़ों तक पहुंचना भी इतना आसान नहीं है, क्योंकि आसानी से आप उन तक नहीं पहुंच पाते और उनको नहीं सुन पाते। हाँ, जो पहली जो साउंड है, खास तौर पे जो मूलाधार चक्र की साउंड है, उसको आप सुन लेते हो। वो इतना बड़ा डिफिकल्ट काम नहीं है, वो इतनी बड़ी दिक्कत नहीं है। थोड़ी सी भी मेहनत से, जो ना थोड़ी मेहनत की जाए, तब भी उस साउंड को सुन लेते हैं। तो मोटे तौर पे मैंने आपको नाद योग के बारे में बताया। नाद योग पे हमारा ऑनलाइन कोर्स भी है, 4-5 तरह के कोर्सेज हैं, उनको ज्वाइन करके भी आप नाद योग के साथ साथ चक्रा अवेकनिंग सीख सकते हो। और दूसरा, नाद की प्रैक्टिस खुद भी कर सकते हो, कोई खतरनाक बात नहीं है, लेकिन कोर्स करने से क्या होता है कि आपको रेगुलर गाइडेंस मिलती रहती है, वो सबसे इम्पोर्टेंट होती है किसी भी चीज़ को सीखने के लिए। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। आपका दिन मंगलमय।